Hello everyone, welcome to class 10, chapter number 4, quadratic equation. Today I am going to introduce this chapter, quadratic equations. So first of all, I want to discuss that about the quadratic equation. A quadratic equation in a variable x is an equation of the form ax square plus bx plus c is equals to 0, where a, b and c are real numbers and a is not equal to 0. So let us explain. Quadratic equation, general form of this equation is ax square plus bx plus c is equals to 0, where a, b and c are real numbers and a is not equals to 0. Ax square plus bx plus c is equals to 0. This is the general form of the quadratic equation, where a, b, c are the real numbers. Real numbers may be rational, may be irrational, but a is not equals to 0, because agar aapka a hi 0 ho jayega, that means x square wale term 0 ho gai, aur x square wale term 0 ho gai, that means ye quadratic rahegi nahi hai, phir to ye linear equation ho gai. That's why a is not equals to 0 means the coefficient of higher degree 2 variable is non-zero. So we can say that quadratic equation is that where degree is 2 and its general form is this, and the number of zeros or number of roots of quadratic equation, जितनी उसकी डिग्री होगी उतनी ही उसके रूट्स होंगे. दैट मीन नंबर ऑफ जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इज इक्वल्स टू 2. डिग्री 2 है मींस पावर 2 है, तो इसके सॉल्यूशंस मींस इसके जो एक्स के वैल्यूज होंगी या जो भी वेरिएबल होगा उसके वैल्यूज होंगी दैट आर 2 इन नंबर्स, वो 2 होंगी. सो लेट अस स्टार्ट विद 4.1 एक्सरसाइज. हियर फर्स्ट क्वेश्चन इज चेक वेदर द फॉलोइंग आर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. कि आपको कुछ इक्वेशंस गिवन है, यू हैव टू चेक दैट दीज आर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस और नॉट, ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है. अब इनको अगर हम सिंपल फॉर्म में लिखेंगे, चेंज करेंगे, इनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे या सॉल्व करेंगे, तो हमें इनकी डिग्री का पता चल जाएगा. अगर इनकी डिग्री 2 आती है दैट मीन्स दीज आर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और अगर 2 नहीं आती मीन्स क्वाड्रेटिक नहीं है. फॉर एग्जाम्पल द फर्स्ट पार्ट इज क्वेश्चन नंबर 1, पार्ट 1 ऑफ 4.1 exercise. Here x plus 1 whole square is equals to 2 into x minus 3. This is the question. X plus 1 whole square is equals to 2 into x minus 3. So explaining this, a plus b whole square, a square plus b square plus 2ab, this is equals to 2 into x is 2x minus 2, 3 is a 6. Now here higher degree of this equation is 2. Minus 2x minus 6. So x square 2x minus 2x is 0 and 1 minus 6 is minus 5. So by solving we get x square minus 5, and the degree of this equation is 2. Higher power is 2. Therefore it is quadratic equation. Is that clear? कि अगर सॉल्व करने पे डिग्री 2 आती है दैट मींस ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है. नाउ नेक्स्ट पार्ट इज आई एम टू गोइंग टू सॉल्व थर्ड पार्ट इज x माइनस 2 इंटू एक्स प्लस 1 इज इक्वल्स टू x माइनस 1 इंटू x प्लस 3. सो हियर left hand side becomes x square plus x minus 2x minus 2, and right side becomes x into x, x square plus 3 into x, 3x minus x minus 3. So here x square and x square cancel ho jayega, because agar aap ek x square ko left side transpose karte ho then x square minus x square is 0. ये जीरो हो जाएगा. आपकी जो बाकी इक्वेशन बचेगी दिस इज माइनस एक्स माइनस टू, और इस तरफ है आपका टू एक्स माइनस थ्री. तो ये लीनियर इक्वेशन रहेगी आपकी, बिकॉज हायर डिग्री इज 1, सो इट इज नॉट क्वाड्रेटिक इक्वेशन. तो इसी तरह से आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन का ये सारे पार्ट्स आपको सॉल्व करने हैं, जिसमें भी प्रॉब्लम आएगी
तो आप मुझे कांटेक्ट करेंगे. नाउ सेकंड क्वेश्चन इज रिप्रेजेंट द फॉलोइंग सिचुएशन इन द फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. आपको स्टेटमेंट्स गिवन है, स्टेटमेंट्स गिवन है तो आपको पहले उनकी इक्वेशंस लिखनी है, देन यू हैव टू सॉल्व. रिप्रेजेंट द फॉलोइंग सिचुएशन इन द फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. आपको सॉल्व नहीं करनी, सिर्फ आपको इक्वेशन बनानी है. द एरिया ऑफ ए रेक्टेंगुलर प्लॉट इज 528 मीटर स्क्वेयर. द लेंथ ऑफ द प्लॉट इज वन मोर देन ट्वाइस इट्स ब्रेथ. वी नीड टू फाइंड लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द प्लॉट. हेयर अ रेक्टेंगुलर प्लॉट इज गिवन, 528 मीटर स्क्वेयर इज एरिया, एंड इट इज गिवन दैट लेंथ इज वन मोर देन ट्वाइस इट्स ब्रेथ. मीन्स इफ दिस इज एक्स ब्रेथ, if this is x then one more than twice, twice means 2x, twice ka means hai double, two times, one more usse bhi ek zyada means 2x plus 1 hi aa gaya. to ab ye area given hai, ye aapke paas length aa gayi 2x plus 1, breadth aa gayi aapke paas, ye aa gayi x, x आ गई. दैट मीन्स एरिया ऑफ अ रेक्टेंगुलर फील्ड इज एल इंटू बी. मीन्स एल इंटू बी, ये एल है ये बी है, दिस इज इक्वल्स टू एरिया. अब ये सॉल्व होके बनेगा 2x स्क्वायर प्लस x इंटू वन इज x, और ये इधर आ जाएगा तो माइनस 528, दिस इज इक्वल्स टू जीरो. सो दिस इज़ योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर सॉल्विंग लेंथ एंड ब्रेथ. आपको सॉल्व करने को नहीं कहा गया है, या आपको सॉल्व भी करना है तो आप सॉल्व कर सकते हैं बाय मिडिल टर्म स्प्लिटिंग. ये आ गया. नाउ इट्स सेकंड पार्ट इज द प्रोडक्ट ऑफ टू कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर इज 306. वी नीड टू फाइंड द इंटीजर्स. सो क्वेश्चन इज प्रोडक्ट ऑफ टू कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स. कॉन्जिक्यूटिव होते हैं लगातार, एक के बाद एक आने वाले. जैसे 10 है तो 10 का अगला कॉन्जिक्यूटिव होगा 11. जैसे मान लो 35 है तो उसका नेक्स्ट कॉन्जिक्यूटिव नंबर होगा 36 होगा. तो हमें वो दोनों नंबर्स पता नहीं है, वी हैव टू फाइंड दैट नंबर्स. बट हमें उनका प्रोडक्ट गिवन है, दैट इज 306. सो हमने ज्यूम किया कि लेट फर्स्ट नंबर इज इक्वल्स टू एक्स. अब सेकेंड उसका जो कॉन्जिक्यूटिव होगा, सेकेंड नंबर और कॉन्जिक्यूटिव नंबर, वो उससे एक ज़्यादा होगा, एक ज़्यादा मीन्स एक्स प्लस वन होगा. देन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इनका प्रोडक्ट आपको 306 गिवन है. मीन्स ये फर्स्ट नंबर इंटू सेकेंड नंबर एंड दैट इज इक्वल्स टू 306. अब आप इसको थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो x इंटू एक्स इज एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स इंटू वन इज एक्स इज इक्वल्स टू 306. एंड एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स माइनस 306, ये भी इधर हमने शिफ्ट कर लिया तो दिस इज इक्वल्स टू जीरो. तो ये आ गई आपके इसकी इक्वेशन, ठीक है, जो आपको फाइंड आउट करनी थी कि प्रोडक्ट ऑफ टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर इज 306. तो ये आ गई आपकी इक्वेशन. नाउ इट्स थर्ड पार्ट इज गिवन एज रोहन्स मदर इज 26 ईयर्स ओल्डर दैन हिम. रोहन की मम्मा जो है वो उससे 26 ईयर्स बड़ी हैं. अगर रोहन एक्स का है, एक्स ईयर्स का है, तो उसकी मम्मा हुए एक्स प्लस 26. द प्रोडक्ट ऑफ देयर एजेस 3 ईयर्स फ्रॉम नाउ विल बी 360. आज से 3 साल के बाद उनके एजेस का प्रोडक्ट गिवन है आपको, ठीक है. तो आपको फाइंड आउट करनी है उनकी प्रेजेंट एज. देखिए क्वेश्चन है कि एक बच्चा है रोहन, थर्ड पार्ट सॉरी, हमने मान ली कि लेट रोहन्स प्रेजेंट एज एक्स ईयर्स. तो उसकी मदर जो है वो उसे 26 ईयर्स बड़ी हैं, दैट मींस एक्स प्लस 26 ईयर्स, ये आ जाएगा. अब गिवन है कि 3 ईयर्स फ्रॉम नाउ, आफ्टर 3 ईयर्स, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि रोहन कितने ईयर्स का हो जाएगा. रोहन्स एज विल बी कितनी हो जाएगी 3 साल के बाद, एक्स प्लस 3 ईयर्स. और उसके मदर की एज कितनी हो जाएगी, मदर्स एज विल बी
वो ऑलरेडी एक्स प्लस 26 की हैं, उसमें 3 साल और ऐड हो गए तो कितना बन जाएंगे वो एक्स प्लस 29 ईयर्स। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है कि इनके एजेस का प्रोडक्ट, 3 साल के बाद वाली एजेस का प्रोडक्ट मीन्स एक्स प्लस 3 और एक्स प्लस 29 का प्रोडक्ट गिवन है हमें, दिस इज इक्वल्स टू 360। ये आ गया 360, बस ये आ गई आपकी इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, तो इसी तरह से बेटा आपको इसका फोर्थ पार्ट आपको होमवर्क है, अगर प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझसे पूछेंगे, मैं आपको बता दूंगी। ठीक है, तो आज हमने क्या पढ़ा, सिर्फ इंट्रोडक्शन पढ़ी है इसकी कि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस क्या होती हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन वो इक्वेशंस होती हैं जिनमें हायर डिग्री 2 होती है और इसकी जनरल फॉर्म ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल्स टू 0 होती है, जिसमें ए बी सी तीनों ही रियल नंबर्स हैं, बट द कंडीशन इज दैट ए इज़ नॉट इक्वल्स टू 0। अब जितनी इसकी डिग्री है उतनी ही इसके रूट्स हैं, उतनी ही इसके सॉल्यूशंस हैं, मीन्स एक्स के वैल्यूज़ हैं। 2 डिग्री है तो 2 ही रूट्स हैं। उसके बाद हमने 4.1 को सॉल्व किया कि कौन सी इक्वेशंस जो हैं वो क्वाड्रेटिक हैं कौन सी नहीं। सॉल्व करने पे अगर डिग्री 2 रहती है रिमेनिंग तो क्वाड्रेटिक है, अगर डिग्री 2 नहीं रहती तो वो क्वाड्रेटिक नहीं है। तो इसका पार्ट नंबर 4 आपको होमवर्क है। ओके, थैंक यू।